ये स्टील नल अगर आपके घर में भी है तो ये वीडियो आप मन के लिए है। काबर की हमारे घर में ऐसे नल रहते और हमन जैसे कूलर वगैरह में पानी भरना है तो ये नल में एक ऐसे नोजल लगते जेला लगा के हमन पानी भर सकते। और वो ये नोजल है, ये वाला नोजल है ना, तो आराम से आप मन इला निकाल लो, ऐसे निकल जाती है। और ओकर जगह ये नोजल अपन लगा सकते हैं। ये नोजल ऐसे लग गए है ना, ये देखो। अब ये में आप आराम से ऐसे आधा इंच के पाइप लगा सकते हो, ये लग गए। और ओकर बाद आप लंबा ले जाके कूलर में पानी भर लो, चाहे बेसिन अगर दूर है तो पिए के पानी भर लो। तो ये छोटे से चीज़ है लेकिन बहुत काम की चीज़ है ना। ये फुल ब्रास नोजल बोलता नीला, ज़्यादा महंगा भी नहीं है, मात्र 50 रुपये में मिल जाती है नोजल और बहुत काम की चीज़ है। तो अगर ये आपके ज़रूरत की चीज़ है तो बिल्कुल आप ले जा सकते हो। हमारा पता याद रखो, दीपिका एंटरप्राइजेस, पूरा रोड गरियाबंद। धन्यवाद संगवारी।